हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? आई थिंक सब ठीक हो। सो मेकिंग दिस टाइप ऑफ वीडियो, यू नो, मतलब ये वीडियो, ये कटोरी लेके मैं बैठी हूँ। मतलब आप लोगों को तो पता ही चल गया होगा क्या वीडियो मैं बनाने वाली हूँ। तो चलिए, ज़्यादा बकबक नहीं करूँगी, पहले वीडियो स्टार्ट करती हूँ। कुछ था। पूरा खाना का फिर थोड़ा डार्कनेस है, मतलब वाइट पूरा नहीं है। ये देखो यहाँ पे। देख पा रहे हो? घना का फिर बहुत कप निकाल के गाइस। सुबह ना एकदम गला पकड़ा था, तो अभी निकल रही है, तो गला देखिए धीरे धीरे साफ हो रहा है। आई थिंक ये लास्ट बचा था और है नहीं। एक्चुअली जहाँ कप निकल गया ना, तो हम मुँह से वॉमिट आने लगा था। सॉरी फॉर दैट। देखो यहाँ पे भी कप लगा है। ये देखो। अम, तो बस दिखाती हूँ आप लोग को कितना कप हमने निकाले हैं। ये देखो, सब मोटा मोटा है गाइस। ये देखो, देख पा रहे हो?
तो कैसा लगा वीडियो बताना।